हे गाइस, नमस्ते। मैं अन्नू कुमारी। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल द नर्सिंग बिहार में। आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ आखिर कैसे पता चलेगा कि आपको सर्दी जुकाम खांसी या फिर बुखार है तो वो कोरोना ही है। क्या खांसी बुखार होने पर सभी को कोविड-19 का टेस्ट कराना चाहिए? किन लोगों को कोरोना वायरस का टेस्ट कराना चाहिए? यह एक बहुत ही बड़ा सवाल है जो कि इन दिनों हर एक व्यक्ति को परेशान कर रहा है। क्या खांसी जुकाम या फिर फ्लू से पीड़ित सभी लोग को कोविड-19 का टेस्ट कराना चाहिए? कोरोना वायरस के ऐसे ही डर के मामले को देखते हुए इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च (ICMR) किन लोगों को कोरोना का टेस्ट कराना चाहिए और किन को नहीं कराना चाहिए, इनसे जुड़ी एक गाइडलाइन लेकर के आया है। निर्देशानुसार अभी तक ऐसा देखा गया है कि कोरोना वायरस उन लोगों में ही पाया गया है जो किसी देश की यात्रा से भारत आए हैं। वहीं कोरोना पॉजिटिव लोगों के संपर्क में आने से ही दूसरे लोगों को कोरोना हुआ है। इसका मतलब यह है कि अभी तक किसी व्यक्ति विशेष में इन कारणों के अलावा कोरोना फैलने की खबर सामने नहीं आई है। ऐसे में सभी को कोरोना टेस्ट कराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। ICMR के अनुसार ऐसे लोग जो 14 दिन में जापान, चीन, इटली और ईरान से वापस लौटे हैं, उन्हें 2 हफ्तों के लिए घर में सबसे अलग रहना चाहिए। इस अवधि में अगर उन्हें खांसी जुकाम जैसी परेशानी है तो उन्हें कोरोना वायरस का टेस्ट कराना चाहिए। इसके अलावा जिन लोगों में खांसी जुकाम बुखार और सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं है, उन्हें टेस्ट कराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। वहीं जो लोग कोरोना महामारी झेल रहे हैं, देश से वापस नहीं आए हैं लेकिन कोरोना पॉजिटिव लोगों के संपर्क में आ चुके हैं, उन्हें ICMR के अनुसार सुझाव दिया जाता है कि ऐसे लोगों को 2 हफ्ते तक अपने घर में सबसे अलग रहना चाहिए। यदि इस अवधि के दौरान वे खुद में कोई लक्षण देखते हैं तो उन्हें कोविड-19 का टेस्ट कराना चाहिए। टेस्ट कराने के लिए व्यक्ति को सीधे तौर पर अस्पताल न जाकर एम्बुलेंस को फ़ोन करना चाहिए, जिससे कि वो लोगों के संपर्क में आने से बच सके। एम्बुलेंस सभी शहरों की ज़्यादातर लोकेशन पर उपलब्ध है। कोई भी व्यक्ति एम्बुलेंस की ज़रूरत होने पर यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के हेल्पलाइन नंबर 011-239-78046 पर फ़ोन कर सकता है। इसके बाद निगरानी में नियुक्त हुई टीम व्यक्ति से संपर्क करेगी। तो अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी और बुखार हो तो ऐसे में आप बिल्कुल भी न घबराएं जब तक कि आपको सांस लेने में तकलीफ़ ना हो या फिर जब तक कि आप किसी अननोन पर्सन से मिले ना हो, किसी अनजान आदमी से या फिर जो विदेश से आया है, जो फिर बाहर से आया है, तो तब तक आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर इस तरह की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आपको हो, सर्दी खांसी बुखार जुकाम, तो आप घरेलू उपचार करके ठीक हो सकते हैं। मैंने इससे पिछले वाले वीडियो में इसके बारे में विस्तार से जानकारी दी है। अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जा कर के इस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें सारे घरेलू उपचार दिए हुए हैं। इसी के साथ आज का हमारा यह टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं दूसरे वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें। स्वस्थ भारत समृद्ध भारत, एक कदम स्वास्थ्य की ओर।